इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं डकार या इसे इंग्लिश में बर्प या बेल्च कहा जाता है। इसको आप रोकते हो, जैसे कई बार हम इसको रोक लेते हैं, उसको आने नहीं देते, कई बार शर्म से या फिर कोई हंसेगा इसलिए, तो उसको लेकिन आप रोकते हो तो फिर आपको क्या क्या समस्या हो सकती है ये समझिए। आयुर्वेद में क्या कहा गया है, उद्गार वेग रोध ज रोग चिकित्सा। उद्गार जो डकार होते हैं, इसके वेग को रोकने के कारण क्या क्या हो सकता है। अरुचि, क्या आपको भोजन के प्रति इच्छा का ना होना, ये हो सकता है। सेकंड, शरीर में कपकपी का होना, ये हो सकता है। बॉडी में एकदम झुंझुनापन सा आना, ये सब हो सकता है। आपको हृदय एवं फुफ्फुस की गति में रुकावट, आपको हार्ट फेलियर भी हो सकता है। आपको हृदय की गति है ना जो, उसमें भी रुकावट आ सकती है, ये ध्यान रखना है आपको। दिल की अफरा हो सकता है, आपको लूज मोशन हो सकते हैं। आपका हिक्का हिचकी की उत्पत्ति हो सकती है। इस स्थिति में आपको हिक्का रोग के समान इनकी चिकित्सा करनी चाहिए। ये सारे आपको डिसीज हो सकते हैं आपको, अगर आप डकार जो आती है ना, आपको खाना जैसे खा लेते हैं, फूड खाते हैं उसके बाद आता है कई बार, या कुछ आपका डाइजेशन ठीक नहीं है तब आता है, तो आप उसे रोकते हो कई बार, तो उसे रोकना नहीं है आपको, आगे से ध्यान रखना है ये, नहीं तो आपको समस्या को सामना करना पड़ सकता है। अगर ये वीडियो आपको सही लगी हो तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि और लोगों तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। थैंक यू सो मच।